our topic of discussion for today is linear equations in two variables. This chapter is divided into various parts. So the topic which we are picking up for today's class is graphical solutions. Just you can see the question 1 states that solve the following graphically and find the vertices and the area of the triangle formed by these lines and the x-axis. Now there are two equations given to us. Now just see, the chapter's name itself is linear equation in two variables. So what do we mean by linear? Linear actually means that there is something which is straight and has the similar kind of relationship between each and every points. Say for example, if we are trying to draw a graph of a particular linear equation, then this should be somewhere like this. It should be a straight line roundabout, okay? And then it necessarily states that it is of two variables. So two variables means the equation will be of the form ax plus by plus c equal to 0. Unlike a quadratic equation where we have ax square plus by square plus c equal to 0. Ax square plus bx plus c equal to 0. Okay. So these kind of equations will have two variables. So this kind of the given two equations are completely an example of the equations which we will study in these two topics. Just see, 2x minus 3y plus 4 equal to 0 and x plus 2y minus 5 equal to 0. Okay. So now the question states that we have to solve these equations graphically. So in order to solve these equations graphically, we need to find the coordinates first to plot this line, okay, on the graph. How will we do that? First, what we will do is we will make y as the subject in this equation, okay? After making y as the subject, we will try to find the values of y for a particular value of x. Now, how many values of y we need? There will be three values of y which we will need, okay? जैसे कि यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं, देखिए 2x minus 3y plus 4 equal to 0, ये हमारा पहला इक्वेशन है, ठीक है? अब यहाँ से मुझे y को सब्जेक्ट बनाना है, y को सब्जेक्ट बनाना है, मतलब के 3y दूसरी तरफ चला जाएगा, which means के 2x plus 4 equal to 3y, so your y will be equal to, this 3 will go in the denominator, so your y will be equal to 2x plus 4 by 3. अब यही इक्वेशन में मुझे x की कुछ वैल्यूज डालनी है जिसके बराबर में मुझे y की वैल्यूज मिलेंगी। अब x की वैल्यूज जो है वो मैं ऐसे अज्यूम करने की कोशिश करूंगा जो कि ज़्यादा बड़ी ना हो, और डालने टाइम भी y की वैल्यूज जो x की वैल्यूज के रिस्पेक्ट पे आएंगी वो भी ज़्यादा बड़ी ना हो। मतलब कि देखो, एट द एंड ऑफ द डे तो ग्राफ में प्लॉट करना है, तो ग्राफ में प्लॉट करने के लिए मैं 100 या 200 ऐसे तो वैल्यूज अज्यूम करूंगा नहीं, ठीक है ना, 10 अज्यूम करूंगा मैं, ऐसी वैल्यूज करूंगा ताकि x भी छोटा हो y भी छोटा हो। तो मैं देखो स्टार्टिंग में x को -2 अज्यूम कर रहा हूँ। सो फॉर x इक्वल टू -2 y इज इक्वल्स टू, अब यहाँ पर -2 मुझे इनपुट करना पड़ेगा x के जगह पर, सो 2 इंटू -2 प्लस 4 बाई 3, सो 2 इंटू -2 इज गिविंग मी -4, सो -4 प्लस 4 बाई 3, सो दैट इज 0 बाई 3, सो y इज कमिंग एज 0। फिर बाद में वापस मुझे x की वैल्यू 1 इनपुट किया है मैंने, तो y जो है वो अकॉर्डिंगली जो है वो 2 इंटू 1 मतलब के 2 प्लस 4 बाई 3, सो 2 प्लस 4 बाई 3, सो अकॉर्डिंगली 6 बाई 3 दैट इज 2। फिर और एक x को 4 मानते हैं तो y आएगा 2 इंटू 4 मतलब कि ये 8 हो जाएगा, तो 8 प्लस 4 बाई 3, सो 8 प्लस 4 बाई 3 इज गिविंग मी 12 बाई 3, सो दैट इज गिविंग मी 4। सो ऐसे जो है वो मैंने तीन पर्टिकुलर x की वैल्यूज पर तीन वैल्यूज y की ढूंढ ली। सो अब मैं ऐसे एक टेबल बना ले रहा हूँ, x जब -2 था तब y 0 था, x 1 था जब तब y 2 आया, और x 4 था तब y 4 आया। देखो सारी वैल्यूज छोटी ही हैं, ठीक है, ऐसे ही अज्यूम कर रहा है। नेगेटिव भी अज्यूम करते हैं क्योंकि नेगेटिव में भी छोटा नंबर आ सकता है, इसलिए सारे पॉजिटिव करने जाएंगे तो शायद तक बड़ा भी हो सकता है ना, क्योंकि ग्राफ की तो दोनों साइड्स होती है, नेगेटिव पॉजिटिव, तो दोनों साइड्स को यूटिलाइज करने का कोशिश करना चाहिए, ठीक है। सेम प्रोसीड्योर जो है वो सेकेंड इक्वेशन में भी अप्लाई होगा। सेकेंड इक्वेशन जो है वो x प्लस 2y माइनस 5 इक्वल टू 0 है, सो x प्लस 2y माइनस 5 इक्वल टू 0 में वापस y को सब्जेक्ट बनाएंगे तो 2y इक्वल टू 5 माइनस x, 2y यहाँ का यहाँ ही रहा, 5 उधर गया और x भी उधर गया, तो साइंस चेंज हो जाएंगे, तो 5 माइनस x, सो y जो है 5 माइनस x बाई 2। सेम चीज़ x की कुछ वैल्यूज अज्यूम कर रहे हैं ताकि y की कुछ वैल्यूज आए। ये जो है वो -3 के टाइम पे 4 दे रहा है, 1 के टाइम पे 2 दे रहा है, और 3 के टाइम पे 1 दे रहा है। सो यही चीज़ जो है वो सेम जो है वो
टेबल के थ्रू भी शो की गई है। अब बात आ रहा है कि इसको ग्राफ में प्लॉट करने का, तो अब इसको ग्राफ में प्लॉट करते हैं, यही मेन काम है। ठीक है, यहाँ तक तो बेसिकली बहुत ईजी है, ये एक बार जो है वो अच्छे से लिख लीजिएगा। ठीक है, ओके। अब ग्राफ में प्लॉट करने के लिए एक 2 सेंटीमीटर ग्राफ है ये, सो 2 सेंटीमीटर ग्राफ में हम लोग जो है वो ऐसे पूरा एक्स एक्सिस एंड वाई एक्सिस जो है वो ड्रॉ कर ले रहे हैं, और फिर जो है वो वैल्यूज जो अकॉर्डिंगली इनपुट कर दे रहे हैं यहाँ पर। अब देखिए, स्केल जो है वो मैंने अज्यूम किया है 1 सेंटीमीटर ऑन एक्स एक्सिस इक्वल्स टू 1 यूनिट। अब देखो, ये 2 सेंटीमीटर ग्राफ है, 2 सेंटीमीटर ग्राफ जो है वो ऐसे पता कैसे चलेगा कि ये 2 सेंटीमीटर है या 4 सेंटीमीटर है। देखिए क्या करना होगा ना, हम लोग को सीधे अपने स्केल से दो पर्टिकुलर लाइंस के, ये बड़ी बड़ी लाइंस हैं, उसका डिस्टेंस जो है वो ढूंढना है। देखिए, अगर मैं इसको यहाँ पर स्केल से ढूंढने की कोशिश कर रहा हूँ तो 1 सेंटीमीटर एंड 2 सेंटीमीटर, सो द डिस्टेंस बिटवीन दीज टू लाइंस इज 2 सेंटीमीटर। तो मैंने क्या किया है यहाँ पर कि ये तो पूरा 2 सेंटीमीटर है, तो इतना 1 सेंटीमीटर होगा, तो ये 1 सेंटीमीटर को मैंने 1 यूनिट अज्यूम किया। देखो, यहाँ से पूरा जो है वो 2 सेंटीमीटर था, तो आधा जो है वो 1 सेंटीमीटर है, तो 1 सेंटीमीटर इक्वल टू 1 यूनिट ऑन द एक्स एक्सिस। सिमिलरली सेम चीज़ मैंने वाई पे किया है, यहाँ से पूरा जो है वो 2 है, बट मैंने आधे पे ही मतलब कि इसको ले लिया है, तो ये जो है वो 1 सेंटीमीटर इक्वल टू 1 यूनिट ऑन द वाई एक्सिस एज वेल। सो सिंपली मैंने स्केल जो है वो यहाँ पर लिख दिया है। स्केल हर बार लिखा कीजिएगा, क्योंकि स्केल के मार्क्स जो है वो डिडक्ट होते हैं, मार्क्स मिले ना मिले बट डिडक्ट ज़रूर होते हैं। ठीक है, अब जो है वो मुझे जो है वो इसको सम को आगे बढ़ाना है और प्लॉट करना है। देखो, मेरे पास में कोऑर्डिनेट जो है वो 3 कोऑर्डिनेट्स आने वाले हैं, -2, 0, 1, 2, 4, 4। ठीक है, सो -2, 0 को स्टार्टिंग में प्लॉट करते हैं। -2, 0 को प्लॉट करेंगे, विच मीन्स के दिस इज -2 एंड -2, 0 है, मतलब कि यहाँ का यहाँ ही रह जाएगा, तो -2, 0 इज दिस पॉइंट। ठीक है, इसको नाम दे देते हैं ए, -2, 0। नाउ व्हाट इज माय नेक्स्ट पॉइंट, 1, 2, 1, 2, तो 1 यहाँ पर, और फिर 1, 2, तो ये लाइन पे 1, 2 यहाँ पर आ रहा है। इसको बी नेम दे देते हैं। ठीक है, फिर बाद में 4, 4, 4, 4, तो 4, 4 यहाँ पर आएगा। इसको सी नाम दे दिया। ठीक है, फिर सेम चीज़ जो है वो दूसरे इक्वेशन के रिस्पेक्ट पे भी होगा। दूसरे इक्वेशन में क्या है, -3, 4, 1, 2 एंड 3, 1। चलो, ये करने के पहले हम लोग क्या करते हैं, ये तीनों पॉइंट्स को कनेक्ट कर कर इस लाइन की इक्वेशन जो है वो लिख लेते हैं। ठीक है, तीनों पॉइंट्स को कनेक्ट कर देते हैं, एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेना है। और ये लाइन की इक्वेशन भी मैं लिख सकता हूँ। ये लाइन की इक्वेशन क्या है, ये लाइन की इक्वेशन जो है वो है 2x-3y+4=0। सो यहाँ पर जो है वो 2x-3y+4=0 भी लिख देते हैं, 2x-3y+4=0, दिस इज द इक्वेशन ऑब्वियसली। ठीक है, अब दूसरे इक्वेशन भी फटाफट प्लॉट करते हैं, -3, 4, -3, 4। इसको पी नाम दे देते हैं। फिर है 1, 2, 1, 2, सेम अपना बी ही है, ये प्लॉट किया हुआ ही है पहले से, 3, 1, 3,
3, 1. यहां पर इसको क्यू नाम दे देते हैं, ठीक है। तो अब ये तीन पॉइंट्स को भी कनेक्ट करना होगा, तो कनेक्ट कर लेते हैं। दोनों साइड में एरोज देखो मैं बना रहा हूँ, ये नोटिस करना है, ठीक है, और ऐसे ही बनाना है। अब ये जो है वो इक्वेशन जो है वो है x प्लस 2y-5=0। सो यहाँ पर वो भी लिख देते हैं, x प्लस 2y-5=0। सो ऐसे जो है वो मैंने प्लॉट कर दिया है, ठीक है। ये दोनों इक्वेशन जो है वो प्लॉट हो चुकी हैं। इसका इंटरसेक्शन पॉइंट जो है वो बी है, तो वो इंटरसेक्शन पॉइंट भी चाहे तो हम लोग लिख सकते हैं। हालांकि इंटरसेक्शन पॉइंट का कुछ पूछा नहीं है, बट लिख देते हैं। तो लिख देते हैं द इंटरसेक्शन पॉइंट इज बी विद इन ब्रैकेट्स 1, 2, ठीक है। यहां से जो है वो मैं पॉइंट्स भी लिख दे रहा हूं। मैंने पी को अज्यूम किया था -3, 4। सेम बी जो है वो 1, 2 और सी जो है वो है 3, 1, ठीक है। सेम जो है वो यहाँ पर भी कर देते हैं। ए जो था वो था -2, 0, बी को मैंने अज्यूम किया था 1, 2, सी को अज्यूम किया था 4, 4। तो ऐसे जो है वो मैंने लिख दिया। अब देखो क्वेश्चन मुझे सीधा ग्राफ में प्लॉट करने का नहीं बोल रहा है, ये कुछ आगे भी बोल रहा है। यहाँ पर अगर खाली ग्राफिकल सोल्यूशन को खाली प्लॉट करना होता तो यहाँ तक ही होता, बट अब आगे जो है वो क्वेश्चन जो है वो मुझे कुछ बोल रहा है। आगे देखो क्या बोल रहा है, जस्ट रीड द क्वेश्चन। क्वेश्चन में बोला गया है सॉल्व ग्राफिकली एंड देखो बोल रहा है, देखो फाइंड द वर्टिसेस मैंने लिख दिया एंड एरिया ऑफ द ट्राइंगल फॉर्म्ड बाई दीज लाइन्स एंड द एक्स एक्सिस, ठीक है। एरिया ऑफ द ट्राइंगल फॉर्म्ड बाई दीज लाइन्स एंड द एक्स एक्सिस, मतलब देखो ये दोनों लाइन्स है और एक्स एक्सिस के साथ में एक ट्राइंगल बनने वाला है, मतलब कि ट्राइंगल कौन सा बात हो रहा है, ये वाला ट्राइंगल, ठीक है। तो अब ये वाला ट्राइंगल है तो मैं इसको भी कुछ नाम दे देता हूँ ताकि ट्राइंगल के सारे वर्टिसेस जो है वो अच्छे से जो है वो मेरे पास में आ जाए। ये वाला पॉइंट भी है ना एक्चुअली में, तो ये वाले पॉइंट को लिख देते हैं, सपोज मैं दे देता हूँ डी 5, 0, ठीक है। अब देखो मेरे पास में ट्रायंगल की वर्टिसेस जो है वो ट्रायंगल का नाम है बी ए डी, बी ए डी इज अ ट्रायंगल विच इज फॉर्मिंग हियर। अब ट्रायंगल का एरिया निकालना है, ट्रायंगल के एरिया निकालने के लिए क्या दो चीज़ का ज़रूरत होता है। ट्रायंगल का फॉर्मूला क्या होता है, हाफ इंटू बेस इंटू हाइट। हाफ इंटू बेस इंटू हाइट अगर फॉर्मूला है तो मैं इसका बेस देख रहा हूँ, इसका बेस जो है वो आ रहा है ए डी, ठीक है। सो ए डी इसका बेस है तो ए डी को मैं निकालूंगा। ए डी कितना हो सकता है देखते हैं, देखो यहाँ से कितने यूनिट्स है वो मुझे चेक करना है खाली। सो एक यूनिट, दो यूनिट, 3, 4, 5, 6, 7, तो 7 यूनिट जो है वो आ रहा है ए डी, ए डी इज़ द बेस। अब हाइट क्या है, हाइट जो है वो सीधा सीधा ये स्ट्रेट लाइन होगा, ठीक है। अब ये स्ट्रेट लाइन होगा मतलब कि इधर जो है वो डिस्टेंस जो है कितना है, 1 यूनिट एंड 2 यूनिट्स, सो हाइट इज़ 2, सो हाइट इज़ 2 एंड बेस इज 7। सो मैं लिख दे रहा हूँ यहाँ पर, द ट्राइंगल फॉर्म्ड विथ एक्स एक्सिस इज बी ए डी, बी ए डी, बी ए डी विथ कोऑर्डिनेट्स एज बी विद इन ब्रैकेट्स 1, 2, ए विद इन ब्रैकेट्स -2, 0 एंड डी विद इन ब्रैकेट्स 5, 0। एरिया ऑफ ट्राइंगल बी ए डी इक्वल टू हाफ इंटू बेस इंटू हाइट। अब देखो हाफ इंटू बेस इंटू हाइट, अब जो है वो इसमें जो है वो अजम्पशंस थे हमारे, बेस जो उसका नाम भी लिख देते हैं, हाफ इंटू आर बेस इज
एडी, एंड हाइट इज, हाइट का भी कुछ नाम दे देते हैं, चलो इसको जब अच्छे से दिखा भी देते हैं, डॉटेड लाइन बनाएंगे, इसको नाम दे देते हैं एम। एम के कोऑर्डिनेट्स जो है वो लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, सीधा सीधा खाली नाम लिखना ही ज़रूरी था एम। सो हाइट को नाम दे देते हैं बी एम। सो हाफ इंटू बेस इंटू हाइट, आर बेस इज ए डी एंड हाइट इज बी एम। सो अब जो है वो मेरा बेस था 7 और हाइट था 2। सो दिस टू एंड दिस टू गेट्स कैंसल्ड। सो माई आंसर इज 7 स्क्वायर यूनिट्स, ठीक है, 7 स्क्वायर यूनिट्स इज माई आंसर। तो ऐसे पूरा सॉल्व करना है, ठीक है। ठीक है, अब हम सेकेंड क्वेश्चन पर मूव करते हैं। सेकेंड क्वेश्चन जो है वो मुझे क्या दिया गया है, सेम है, सॉल्व द फॉलोइंग सिस्टम ऑफ इक्वेशंस ग्राफिकली एंड फाइंड द वर्टिसेस एंड एरिया ऑफ द ट्राइंगल फॉर्म्ड बाई दीज लाइन्स एंड द वाई एक्सिस, ठीक है। तो ये दो पर्टिकुलर लाइन्स हैं। अब ये लाइन्स में जो है वो सिंपल है, वाई को इक्वेशन बनाना है, वाई को एक्चुअली सब्जेक्ट बनाना है, और फिर वाई को सब्जेक्ट बनाने के बाद में एक्स की कुछ वैल्यूज इनपुट करनी है, जिससे वाई की वैल्यूज जो है वो मिलेंगी मुझे, ठीक है। तो ये एक बार चेक कर लो अच्छे से, ठीक है। वाई इक्वल टू 2x + 6/3 आ रहा है। सो जब एक्स माइनस 3 डाल रहे हैं तब वाई 0 आ रहा है, जब एक्स 0 डाल रहे हैं तब वाई जो है वो 2 आ रहा है, और जब एक्स 3 डाल रहे हैं तब वाई 4 आ रहा है। तो ये सेम चीज़ टेबल के थ्रू भी शो किया गया है। सिमिलरली जो है वो दूसरी इक्वेशन में भी 2x + 3y - 18 = 0 में भी वाई को सब्जेक्ट बनाया गया है। वाई को सब्जेक्ट बनाने से वाई की जो वैल्यू है वो 18 - 2x / 3 आ रही है। अब 18 - 2x / 3 आकर इसमें जो है एक्स की कुछ वैल्यूज इनपुट होंगी, एक्स की वैल्यूज मैंने इनपुट की हैं 0, 3 और 9। 0, 3 और 9 इनपुट करते ही मेरी वैल्यूज आ रही हैं वाई की 6, 4 और 0, जो कि टेबल में शो किया गया है। अब मेन बात है इसको जो है वो ग्राफ में प्लॉट करना और फिर ट्राइंगल की वर्टिसेस निकालनी, और इसमें जो है वो लास्ट सम में जो था वो एक्स एक्सिस के रिस्पेक्ट पे था, अब जो है वो वाई एक्सिस के रिस्पेक्ट पे है। बस ये स्मॉलर माइन्यूट चेंज है, इसको जो है वो हम लोग को ध्यान में रखना है। फटाफट जो है वो प्लॉट करते हैं। -3, 0 -3 यहाँ पर और 0 मतलब एक्स एक्सिस पर ही पॉइंट होगा, इसको नाम दे देते हैं ए, -3, 0, ठीक है। फिर है 0, 2 इसको नाम दे देते हैं बी। फिर जो है वो 3, 4 ये तीनों लाइंस को, तीनों पॉइंट्स को कनेक्ट कर एक लाइन फॉर्म कर देते हैं। और ये लाइन की इक्वेशन भी लिख देते हैं। ये लाइन की इक्वेशन थी 2x - 3y + 6 = 0, 2x - 3y + 6 = 0। सिमिलरली ये सारे पॉइंट्स भी प्लॉट करने होंगे, 0, 6 मतलब पॉइंट जो है वो वाई एक्सिस पर, इसको नाम दे देते हैं डी। फिर 3, 4 मतलब सी जो है वो पहले से प्लॉटेड है, ठीक है। फिर 9, 0 मतलब के एक्स एक्सिस पर, इसको नाम देते हैं ई, ठीक है। तीनों पॉइंट्स को कनेक्ट करते हैं। दोनों तरफ एरोस बनाना ज़रूरी है, क्योंकि लाइन जो है वो
कितने भी चाहे उतनी एक्सटेंड हो सकती है। ये लाइन की इक्वेशन लिख देते हैं, 2x प्लस 3y माइनस 18 इक्वल टू जीरो। अब देखो मुझे इसमें बताया गया है क्वेश्चन में कि ट्रायंगल फॉर्म हो रहा है, ट्रायंगल जो है वो, ट्रायंगल का नाम जो है वो है सी बी डी विथ रिस्पेक्ट टू वाई एक्सिस था, ठीक है, ये पॉइंट नोट करना है, वाई एक्सिस के रिस्पेक्ट पे ढूंढना है, ठीक है। सो ट्रायंगल का नाम है सी बी डी, तो लिख देते हैं ट्रायंगल फॉर्म्ड बाय दीज लाइंस एंड वाई एक्सिस इज ट्राइंगल सी बी डी हैविंग वर्टिसेस एज सी विद इन ब्रैकेट्स सी इज 3.4 बी, एक्चुअली बी सी डी भी लिख सकते हैं जैसे लिखना है, 0.2 एंड डी 0.6। अब सेम चीज इसका जो है मुझे एरिया भी निकालना है, एरिया निकालने के लिए हाफ इंटू बेस इंटू हाइट फॉर्मूला, बेस यर इज बी डी, बी डी का लेंथ जो है वो क्या होगा, 1 यूनिट, 2 यूनिट, 3 यूनिट, 4 यूनिट, सो बी डी इज 4 यूनिट्स एंड योर हाइट, ये सी से वाई एक्सिस के ऊपर एक लाइन ड्रॉ करेंगे, डॉटेड लाइन करना, इसको कोई भी नाम दे देते हैं एम, जरूरी नहीं है कि इसका जो कोऑर्डिनेट जो है वो हम लोग लिखें, तो इसका लेंथ जो है वो क्या होगा, 1 यूनिट, 2 यूनिट, 3 यूनिट, ठीक है। सो 3 × 4 एक तरह से, बेस इज 4, हाइट इज 3, तो एरिया ऑफ ट्राइंगल सी बी डी इक्वल टू 1/2 × बेस इंटू हाइट, 1/2 बेस क्या था, बेस वॉज सी डी, हाइट वॉज सी एम, तो इक्वल टू 1/2 × बेस इज 4, हाइट इज 3, सो कैंसिलेशन कर 6 स्क्वायर यूनिट्स जो है वो सोल्यूशन आ रहा है, जैसे दिस इज द ग्राफ एंड दिस इज द रिक्वायर्ड सोल्यूशन। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, क्वेश्चन थ्री में भी सेम है, सॉल्व ग्राफिकली, 2 इक्वेशन दी गई हैं एंड कैलकुलेट एरिया बाउंडेड बाई दीज लाइन्स एंड द वाई एक्सिस, ठीक है, वाई एक्सिस के रिस्पेक्ट पे है, ये मैं चाहता हूँ कि आप लोग ढूंढ लीजिए एक बार और फिर इसके रिस्पेक्ट पे आप चेक कीजिएगा, ठीक है, कि आपका वैल्यूज जो है ऐसे आ रहा है कि नहीं, ठीक है। अब ग्राफ बनाते हैं फटाफट, ग्राफ बनाने के लिए 0, -7 इज आर फर्स्ट पॉइंट, 0, -7, 0, -7, इसको नाम दे देते हैं ए, फिर है 1, -2, 1, -2, एक्चुअली 1, -2, 2, 3, ओके देयर इज वन मिस्टेक विच आई हैव डन हियर, 0, -7 जो यहां पर नहीं होगा, ठीक है, ये एक्चुअली -7, 0 है, द पॉइंट विल बी ऑन द वाई एक्सिस, 0, -7, जस्ट करेक्ट दिस, ओके, बी इज 1, -2 एंड 2, 3, 2, 3,
ये तीन पॉइंट्स को कनेक्ट करना होगा। ये लाइन का इक्वेशन लिख देते हैं, 5x-y = 7। सेम चीज दूसरे के लिए भी, 0.1। डी नाम दे देते हैं, 1.2। टू कॉमा थ्री इज द सेम पॉइंट। इसका नाम जो है वो क्या दिया था, नहीं दिया था, सी था जो, ठीक है, 2.3। तो इंटरसेक्शन पॉइंट एक तरह से 2.3 होने ही वाला है, सेम पॉइंट आ गया। ये लाइन का इक्वेशन लिख देते हैं, x-y+1 = 0। ठीक है, इंटरसेक्शन पॉइंट चाहे तो लिख सकते हैं, एज सच क्वेश्चन में जरूरी नहीं है बट लिखना चाहिए तो लिख देते हैं, इंटरसेक्शन पॉइंट ऑफ बोथ लाइंस इज सी विद इन ब्रैकेट्स 2.3। वो तो यहां से भी पता चल जाता है, देखो यहां से भी 2.3, ठीक है। अब मेन बात है ट्रायंगल कौन सा फॉर्म हो रहा है, विथ रिस्पेक्ट टू क्या बोला है, देखो वाई एक्सिस, तो वाई एक्सिस के रिस्पेक्ट ट्रायंगल फॉर्म होगा, ये एक लाइन और वाई एक्सिस यार ये रहा, तो ट्रायंगल जो है वो ये वाला है, दिस इज द ट्रायंगल। तो ट्रायंगल का नाम है डी सी ए, ए डी सी लिख देते हैं या ए सी डी लिख देते हैं, जैसे लिखना ए सी डी लिखते हैं, चलो ऑर्डर वाइज। ट्रायंगल फॉर्म्ड इज ट्राइंगल ए सी डी विथ वर्टिसेस ए विद इन ब्रैकेट्स ए इज 0.-7, सी सी इज 2.3 एंड डी डी इज 0.1। ठीक है, अब इसका एरिया निकालना है, एरिया निकालते हैं। एरिया के लिए क्या ज़रूरी, हाफ इंटू बेस इंटू हाइट, तो बेस जो है वो निकालना है और हाइट निकालना है। बेस बेस जो है वो ये, हम लोग बेस कोई भी अज्यूम कर सकते हैं, देखो मैं नेसेसरीली जो है वो ये अज्यूम करूँ ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, बस इतना याद रखना है कि मैं बेस अगर ए डी अज्यूम करता हूँ तो जो बचा हुआ वाला पॉइंट जो है वो उससे मुझे जो है वो आगे जो है ऐसे एक लाइन खींचनी होगी और फिर वो मेरा बेस होगा, ठीक है, वो मेरा एक्चुअली में हाइट होगा। ठीक है, मैं चाहे तो इसको भी अज्यूम कर सकता हूँ, तो फिर मुझे ऐसे एक लाइन ड्रॉ करना होगा, बट ऐसे देखो 90 डिग्री वाला लाइन कौन सा होगा, ऐसे तो पता नहीं चल सकता ना, सीधा सीधा लाइन होना चाहिए ना, सीधा जो है वो एक्चुअली में जो है वो इसमें इजीली पता चल जा रहा है, देखो लाइन स्ट्रेट है तो ऐसे करना चाहिए। ठीक है, तो मैं एडी कर रहा हूँ, एडी जो है वो बेस है, बेस का जो है वो लेंथ कितना होगा, 1 यूनिट इधर और इधर ऐसे नीचे 7 जा रहा है, तो 8 यूनिट टोटल होगा, बेस इज एडी एंड दैट इज 8 यूनिट्स। अब यहाँ से सी, सी से एक लाइन ड्रॉ कर देते हैं, डॉटेड करेंगे, इसको कुछ भी नाम दे देते हैं एम, अकॉर्डिंगली जो है वो ये जो है वो 2 यूनिट्स है, ठीक है, 1 यूनिट 2 यूनिट ऐसे, सो आर हाइट इज 2 यूनिट्स एंड हाइट्स नेम इज सी एम। तो फटाफट लिखते हैं, एरिया ऑफ ट्राइंगल ए सी डी इक्वल टू हाफ इंटू बेस इंटू हाइट इक्वल टू हाफ इंटू
base was AD, height was CM, half into base was 8 and height was 2. तो आंसर जो है वो 8 स्क्वायर यूनिट्स आएगा, हाफ एंड हाफ कैंसिल्ड. ठीक है, ये एक बार ग्राफ अच्छे से देख लो. ठीक है, ऐसे ग्राफ बना. अब देखो हम लोग नेक्स्ट सेशन में मूव कर रहे हैं, क्वेश्चन 4. क्वेश्चन 4 में सेम बोला गया और इसमें देखो प्रूव करना है एक्चुअली में. शो ग्राफिकली ये दोनों इक्वेशंस हैं सच दैट फॉलोइंग सिस्टम ऑफ इक्वेशंस हैज इनफाइनेटली मेनी सॉल्यूशंस. चलो अब देखो इनफाइनेटली मेनी सॉल्यूशंस है तो ग्राफ में तो प्लॉट करना है इक्वेशंस को. इक्वेशन में प्लॉट करने के बाद में इनफाइनेटली मेनी सॉल्यूशंस मतलब कि देखो सॉल्यूशन कैसे होता है. सॉल्यूशन होता है इंटरसेक्शन पॉइंट. ठीक है, जैसे कि लास्ट सम में अगर हम लोग देखें तो द इंटरसेक्शन पॉइंट हियर वॉज 2,3. सो दिस इज द सॉल्यूशन ऑफ दिस टू इक्वेशंस. ठीक है, ग्राफिकली अगर सॉल्व करते हैं तो इंटरसेक्ट कितनी बार हो रहा है. अब यहाँ पर देखो एक बार इसमें सीधा सीधा प्रूव करने के लिए बोला सिस्टम ऑफ इक्वेशंस हैज इनफाइनाइटली मेनी सॉल्यूशंस, मतलब कि ये लोग जो है वो इनफाइनाइट बार जो है वो इंटरसेक्ट करेगा एक तरह से, है ना. इनफाइनाइट बार इंटरसेक्ट करेगा अगर मैं ये बोलता हूँ तो इसका मतलब ये है कि ये दोनों जो है वो एक दूसरे को ओवरलैप करना चाहिए, एक तरह से ओवरलैप करना चाहिए, तभी तो इसको इनफाइनाइटली जो मेनी सॉल्यूशंस निकलेगा, है ना. लगातार जो है वो दोनों लाइंस एक साथ मर्ज हो जाएंगी एक तरह से. ठीक है, ये है. अब मुझे देखना है कि क्या एक्चुअली में ग्राफ में प्लॉट करके होता है कि नहीं. ठीक है, तो फटाफट जो है वो ग्राफ जो है वो बनाते हैं. सेम जो है वो मैंने यही किया है, वाई को सब्जेक्ट बनाकर एक्स की वैल्यूज इनपुट कर वाई की वैल्यूज ढूंढी हुई है. ये एक बार जो है वो कर लेना. मेन इस ग्राफ, सीधा ग्राफ पे मूव करते हैं. माइनस फाइव कॉमा माइनस फाइव. इसको नाम दिया ए. 1 कॉमा माइनस टू. बी 1 कॉमा माइनस टू. 3 कॉमा माइनस वन. 3 कॉमा माइनस वन. तीनों पॉइंट्स को कनेक्ट कर देते हैं. अब तक मुझे लगता है कि इतने सम्स करने के बाद में ये प्रोसेस से तो फेमिलियराइज हो गया होगा, है ना. अब इसके बाद क्या करना होता है, इसके बाद में इक्वेशन लिखनी होती है. इक्वेशन जो वो क्या है, x माइनस टू वाई इक्वल टू 5. दूसरी इक्वेशन प्लॉट करते हैं. -3,4 सबसे पहले, -3,-4 एक्चुअली, -3,-4. ये जो है वो बी -1,3 -1,-3 एक्चुअली -1,-3. देखो एक चीज नोटिस करते रहना, देखो ये एक्चुअली ये लाइन पर ही आते जा रहा है. जैसे मैंने बोला था कि ये एक्चुअली में ओवरलैप हो जाने चाहिए, मतलब मर्ज हो जाने चाहिए दोनों ग्राफ्स. दोनों ग्राफ्स जो है वो एक दूसरे के साथ में मर्ज हो जाएंगे. फिर क्या है, 5,0. ये रहा 5,0 तो है, ये है एफ. ठीक है, मतलब देखो एक तरह से मुझे जो है वो सीधा सीधा पता चल जा रहा है कि द ग्राफ ऑफ एक्स माइनस टू वाई इक्वल टू 5 इज गेटिंग मर्ज्ड विथ
3x माइनस 6y इक्वल टू 15। यहाँ पर x माइनस 2y इक्वल टू 5 लिखा है, यहाँ पर लिख देते हैं 3x माइनस 6y इक्वल टू 15। यह कहीं पर भी लिख सकते 3x माइनस 2y इक्वल टू 15। ठीक है, तो मैंने क्या लिखा यहाँ पर देखो, स्टेटमेंट क्या दिया, एक बार खाली ग्राफ अच्छे से देख लो। डी ई एफ तीनों जो है वो ए बी सी के ऊपर ही आ गए, ए बी सी लाइन जो ड्रॉ की थी। तो विच मीन्स फ्रॉम द ग्राफ इट इज क्लियर दैट द गिवन लाइन्स कोइंसाइड विथ ईच अदर, हेंस द सोल्यूशन ऑफ द गिवन इक्वेशन हैज इनफाइनेटली मेनी सोल्यूशंस। ठीक है, क्वेश्चन फाइव। क्वेश्चन फाइव में क्या बोला गया, शो ग्राफिकली दैट द इक्वेशंस दिस टू इज इनकंसिस्टेंट। ठीक है, इनकंसिस्टेंट, इनकंसिस्टेंट का मतलब क्या हुआ, इनकंसिस्टेंट मतलब एक्चुअली आंसर नहीं मिलता है, ऐसे भी समझ सकते हैं। इनकंसिस्टेंट मतलब देखो, एक तरह से दोनों इक्वेशंस का आंसर नहीं मिलेगा। दोनों इक्वेशन का आंसर कब नहीं मिलेगा, जब दोनों इंटरसेक्ट ही ना करें, है ना। और अगर दोनों इंटरसेक्ट नहीं करेंगी, इसका दूसरा तरीका मैं एक तरह से बोल सकता हूँ, इस स्पेशल केस में ऐसे नाम बोल सकते हैं कि दोनों जो है वो पैरेलल है, मतलब कि दिस लाइन इज पैरेलल टू दिस लाइन। ठीक है, अगर पैरेलल हो गया तो इनकंसिस्टेंट हो गया, क्योंकि सोल्यूशन जो है वो निकला ही नहीं, क्योंकि दोनों जो है वो ऐसे इंटरसेक्ट करेगा ही नहीं, दोनों जो है वो ऐसे स्ट्रेट जाएगा, तो ये लाइन कभी इसको इंटरसेक्ट करने ही नहीं वाली है, दोनों आगे आगे वैसे बढ़ते जाएगा। ठीक है, तो देखते हैं कि एक्चुअली में ग्राफ में कर जो है वो ये होता है कि नहीं। ठीक है, सेम चीज़ किया हुआ है, y को सब्जेक्ट बनाकर पहले इक्वेशन में x की वैल्यूज इनपुट कर y की ढूंढिए, सेम चीज़ इसमें जो है वो भी किया हुआ है। ये एक बार कोऑर्डिनेट जो है वो देख लेना, इधर तक कर लेना, सीधा सीधा ग्राफ पर मूव करते हैं। ठीक है, सबसे पहले 2,0 प्लॉट करना है। 2,0 मतलब कि x एक्सिस पर ही पॉइंट रह जाएगा, -1,2, -1,2, -4,4, -4,4, कनेक्ट करते हैं। इक्वेशन लिखते हैं 2x प्लस 3y इक्वल टू 4। पहली लाइन प्लॉट हो गई, दूसरी लाइन प्लॉट करते हैं 3,0, यहाँ पर ही रह जाएगा। ठीक है, नाम दे देता है डी, जीरो कॉमा टू वाई एक्सिस पर पॉइंट रहेगा, इसको नाम दे देते हैं ई। फिर करते हैं 6,-2, 6,-2, एफ नाम दे दिया। ठीक है, कनेक्ट करते हैं।
इस इक्वेशन का नाम लिख देते हैं, 4x + 6y = 12। ठीक है, तो देखो ग्राफ से पता चल रहा है कि ये दोनों लाइंस देखो ऐसे पैरेलल हैं, दोनों देखो कभी इंटरसेक्ट तो करने नहीं वाली है, ये भी ऐसे आगे बढ़ते जाएगा, ये भी ऐसे आगे बढ़ते जाएगा, तो दोनों देखो पैरेलल है ना। तो पैरेलल ही प्रूफ करना था एक तरह से, ताकि इनकंसिस्टेंट हो जाए। एक बार अच्छे से ग्राफ को देख लो पहले, ठीक है, फिर देखते हैं क्या लिखना है। क्या लिखना है? इट इज़ क्लियर फ्रॉम द ग्राफ दैट दीज टू लाइन्स आर पैरेलल एंड डू नॉट इंटरसेक्ट, क्योंकि इंटरसेक्ट तो कर ही नहीं सकता अगर पैरेलल है तो, व्हेन प्रोड्यूस्ड, क्योंकि इसको जितना भी आगे मैं बढ़ा दूँ, यहाँ पर मैं जितना भी आगे बढ़ा दूँ या यहाँ पर मैं जितना भी आगे बढ़ा दूँ, दोनों इंटरसेक्ट तो करने वाला है ही नहीं। हेंस द गिवन सिस्टम ऑफ इक्वेशंस इज इनकंसिस्टेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। क्या बोला गया है? ड्रॉ द ग्राफ्स ऑफ द फॉलोइंग इक्वेशंस, दो इक्वेशन दी गई हैं, ठीक है। फिर आगे बोला गया है फाइंड द कोऑर्डिनेट्स, फाइंड द कोऑर्डिनेट्स ऑफ, ये एक्चुअली में द कोऑर्डिनेट्स ऑफ, और एक बार लिख दिया गया है, फाइंड द कोऑर्डिनेट्स ऑफ द वर्टिसेस ऑफ द ट्रेपेजियम फॉर्म्ड बाय दीज लाइंस। ओके, एक ट्रेपेजियम फॉर्म हो रहा होगा, ठीक है, और वो ट्रेपेजियम जो है वो विथ रिस्पेक्ट टू, क्वेश्चन में एक बार देख लेता हूँ मैं ठीक से, ओके, फाइंड द कोऑर्डिनेट्स ऑफ द ट्रेपेजियम फॉर्म्ड, ठीक है, और ये ट्रेपेजियम जो है वो फॉर्म कैसे हो रहा है वो मुझे नहीं पता, पता नहीं है अभी कौन से एक्सिस के साथ में हो रहा है या नहीं, तो मैं देखता हूँ एक बार ग्राफ बना के। सेम चीज़ जो है वो इक्वेशन में, जैसे ही वाई को सबट बनाकर तीन वैल्यूज एक्स की, तीन वैल्यूज वाई की ढूंढी गई है दोनों इक्वेशन में, ठीक है, सीधा सीधा आप ग्राफ ढूंढ बनाते हैं। 0.2, नाम दे दिया ए, ठीक है, 1.0, 1.0 यहीं पर रह जाएगा, बी नाम दे देते हैं, 2.-2, 2.-2, 3 नाम दिया है, ओके, तीनों को कनेक्ट करना है, नाम दे देते हैं 2x + y = 2। ठीक है, दूसरी क्वेश्चन प्लॉट करें, 0.6 एक्स एक्सिस कोऑर्डिनेट 0 है तो ये वाई एक्सिस पर लाइक करेगा, डी 1.4, 1.4, ई 3.0, यह है एफ, कनेक्ट करते हैं तीनों को, इक्वेशन का नाम है 2x + y = 6। ठीक है,
अब देखो इसमें ट्रपेजियम फॉर्म होना है। ट्रपेजियम जो है वो कौन से एक्सिस पे रिस्पेक्ट में फॉर्म हो रहा है ऐसा कुछ बोला हुआ नहीं है, ठीक है। हम लोग देखते हैं ट्रपेजियम कैसे फॉर्म हो रहा है, ये लाइन के रिस्पेक्ट पे, ये एक लाइन है, ये एक लाइन है। अच्छा ठीक है, सिर्फ अगर वाई एक्सिस पर रिस्पेक्ट पे जाएंगे तो ये तो ऐसे कर कर जो वो ये रीजन जो है वो इधर खुला रह जाएगा, इधर बंद हो गया, इधर बंद हो गया, इधर बंद हो गया, इधर ओपन रहा, तो मतलब एक्स एक्सिस भी बंद करेगा इसको, विच मीन्स के ऐसे कर कर ये जो है वो ट्रपेजियम दिख रहा है ना, ट्रपेजियम दिख रहा है। विच मीन्स कौन सा ट्रपेजियम है एक्चुअली में, ये वाला, मैं शेड कर देता हूँ, ठीक है, दिस इज आर ट्रपेजियम। अब दिख रहा होगा, ज़्यादा डार्क नहीं करता हूँ, ठीक है, ये ट्रपेजियम है। अब ट्रपेजियम का एरिया ढूंढना है ना, क्वेश्चन में क्या बोला है, ट्रपेजियम ऑल्सो फाइंड द एरिया ऑफ द ट्रपेजियम, व्हाट इज इट, ढूंढना है पहले और फिर एरिया ढूंढना है। ट्रपेजियम का एरिया का फॉर्मूला अगर मैं निकालने की कोशिश करूँ तो हाफ इंटू सम ऑफ पैरेलल साइड इंटू हाइट। बट अब देखो इधर हाइट का कंक्लूड करना जो है वो थोड़ा मुश्किल है, ऐसे मैं कैसे पॉइंट्स को ढूंढूंगा, मतलब कितने जो है वो यूनिट्स हैं वो ऐसे ढूंढना मुश्किल है ना। हालांकि मैं स्केल से जो है वो कर भी सकता हूँ, बट उतना जो है वो उसमें एक्यूरेसी कितना होगा उसका पता नहीं चलेगा, है ना। मैं ऐसे करके सेंटीमीटर्स में निकाल लूँ इसको स्क्वायर यूनिट्स के बदले। बट अब देखो इसमें जो है वो हम लोग क्या करेंगे, सेम एरिया के रिस्पेक्ट पे ही ढूंढने की कोशिश करेंगे। अब इसका अगर एरिया मुझे ढूंढना है और ट्राइंगल के रिस्पेक्ट पे मैं ढूंढूंगा, तो देखो ट्राइंगल, दो ट्राइंगल एक है, एक है ये वाला बड़ा वाला ट्राइंगल जिसमें ये वाला पार्ट भी इंक्लूडेड हो जा रहा है, वाइट वाला अनशेडेड, और एक ट्राइंगल जो है वो ये वाला है, मतलब मैं देखो पूरा का पूरा बड़ा वाला ट्राइंगल ढूंढूँ। अब बड़ा वाला ट्राइंगल मैं नाम बोल देता हूँ डी ओ एंड दिस पॉइंट इज एफ, सो डी ओ एफ, एरिया ऑफ ट्राइंगल डी ओ एफ माइनस एरिया ऑफ ट्राइंगल ए ओ बी, ट्राइंगल के रिस्पेक्ट पे ही कर देते हैं, ट्राइंगल वाला इज भी रहता है, हाइट बेस सब इजीली मिल जाता है, तो वही करते हैं। पहले मैं लिख दूंगा वर्टिसेस जो है वो ट्रेपेजियम की कौन सी है, क्योंकि क्वेश्चन में ये बोला हुआ है कि वर्टिसेस बताना है। चलो नेक्स्ट पेज में करते हैं, यहाँ पर ही हो जाएगा इतना। द ट्रपेजियम फॉर्म्ड इज ए बी एफ डी, ठीक है, ए बी एफ डी हैविंग वर्टिसेस एज ए विदिन ब्रैकेट्स 1, 2, बी विदिन ब्रैकेट्स 1, 0, एक्चुअली ये जो है वो -1, 2 है, ठीक है, दिस इज 1, 0, एफ 3, 0, एंड डी डी 0.6, ठीक है। अब इसका एरिया क्या होगा, एरिया ऑफ ट्रपेजियम ए बी एफ डी इक्वल टू एरिया ऑफ ट्राइंगल, एक ट्राइंगल का एरिया माइनस एरिया ऑफ ट्राइंगल दूसरा, एरिया ऑफ ट्राइंगल डी ओ एफ जिसमें ये वाला अनशेडेड वाला इंक्लूडेड है माइनस एरिया ऑफ ट्राइंगल ए ओ, एक्चुअली डी ओ बी है, डी ओ बी नहीं ये तो एफ ही है, सॉरी हाँ यहाँ पर भी आएगा ए ओ बी, डी ओ एफ माइनस ए ओ बी, ठीक है, तो हाफ इंटू बेस इंटू हाइट
इसमें भी सेम ही हाफ इंटू बेस इंटू हाइट। तो हाफ इंटू, अब देखो इसका हाइट क्या है, बड़े वाले ट्रायंगल का पूरा हाइट जो है वो है 6, एक यूनिट, दो यूनिट, तीन यूनिट करके 6 यूनिट तक जा रहे हैं। और बेस क्या है, बेसिस ओ एफ, लिख देता है पहले हाफ इंटू ओ डी इंटू ओ एफ माइनस हाफ इंटू ए ओ इंटू ओ बी। सिक्स इंटू थ्री, सिक्स थ्री, टू वन। देखो टू है हाइट, बेस है वन, ये पूरा कैंसिल तो ये वन ही आ जाएगा। थ्री थ्री जा नाइन, सो नाइन माइनस वन एट स्क्वायर यूनिट्स इज द आंसर। ठीक है, होपफुली ये समझ में आ गया होगा, एक बार ये पूरा फिगर जो है वो भी देख सकते हैं। दैट्स इट फॉर टुडेज क्लास। ये एक टॉपिक जो है वो हम लोगों को करना था, स्टार्टिंग में ये टॉपिक उठाया है हम लोगों ने, ग्राफिकल सॉल्यूशंस वाला। होपफुली ये क्लियर होगा। थैंक यू फॉर टुडे।